लोग इधर देखेंगे और लाउडली बोलेंगे 3 टाइम, गंगे मैया की ओके। अपना फुट ग्रिप टाइट रखेंगे, ओके। थोड़ा स्ट्रांगली पैडल करना। ओके, रेडी टीम, रेडी। सामने देखो, ऑल फॉरवर्ड। पानी बड़ा हुआ, forward fast, forward, come on guys, forward, and back, yes, back. आप करा get down, get down, get back, चलाओ। बैठ जाओ ना यार, कहाँ मजा आ गया, यही है वो पानी। अरे भैया अंदर क्यों बैठा हुआ भाई? स्टॉप। आगे खिलवाएंगे, टेंशन मत लो। अब जो नॉर्मल सा रैपिड है ना, बॉडी सर्फिंग, आप लोग रस्सी पकड़ के जंप कर सकते हो। लॉक योर पैडल। हाँ, लॉक योर पैडल इस तरीके से करना है बस, ठीक है। हाँ, साइड में जाइए, जंप कीजिए जल्दी, गो। हाँ, पत्थर नहीं होगी ना, सेफली गो। जहाँ पे सेफ होता है वहीं पे कराते हैं। जाओ भैया, आप भी जाओ, जाओ, रैपिड में मजा आएगा, फ्लाइंग होगा। आप जाओ, सारे जाओ। आप लेंगे यार। हाँ जाइए, उधर जाइए मैम, अगर उनके साइड जाना है तो जाइए। नहीं तो हम चले जाएंगे नीचे, जल्दी जाओ। जल्दी जाइए मैम, जल्दी जाइए।